सिक्योरिटी अलार्म की की और ये सेकंड डिस्प्ले, इससे भी हम हमारे पैनल को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे हमने कोर्ट से पैनिक हुआ, अलार्म हमारा सुनाई दे रहा है और हम फर्स्ट फ्लोर पे हैं, तो इससे ऑपरेट करना है। तो हम क्या करेंगे, स्टार, वही सेम प्रोसेस मशीन का होता है, स्टार कोड डालना है, कोड डाल दिया, लिस्ट ऑफ इवेंट ओके किया, पैनिक 01, ये हमारी 1 नंबर की जो हमने सेट कर रखी है, 1 नंबर कोड से हमारा पैनिक हो रहा है। इसके बाद इसको बंद करने का प्रोसेस, एग्जिट, एस्केप, ओके। अभी फंक्शन ओके एग्जिट हुआ है, अब हमें अलार्म बंद करना है। अलार्म बंद करने के लिए अनलॉक प्रेस 1 1, कोई पासवर्ड, जो पासवर्ड हम रखना चाहिए, ये अलार्म डिसेबल।